ओ भाई अभी तो सोया भी नहीं हूँ मैं। हाँ, सोया भी नहीं हूँ, सोया भी नहीं हूँ। तेरी रिकॉर्डिंग करके सुनाऊं अभी मैं? छोटे मोटे खराटे लेता है तू जानवरों की तरह। तेरे साथ सोना भी महाभारत है। तेरे से पहले सो जाओ तो ठीक, वरना नहीं सोने देगा तू। नीचे तक आवाज जा रही है, नीचे तक। वहां तक कोई नहीं सो पा रहा होगा। हैं? अरे 1 मिनट हुआ है भाई जगाए हुए तुझे। तेरी बीवी कैसे टिकेगी तेरे साथ, कैसे सोएगी वो? रिश्तेदारी में जाएगा ना बाहर, कोई सोएगा नहीं तेरे साथ। लोग बहुत चिढ़ते हैं ऐसे लोगों से। मेरे चाचा जी लेते थे कराटे, उनको भी फेल कर दिया तूने, सबके रिकॉर्ड। चुप हो जा।